हेलो दोस्तों, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि मैं अगर चबाता हूँ कुछ भी, चबाने के क्रम में मेरे कानों में शोर सुनाई देता है, बहुत अजब महसूस होता है और शोर सुनाई देता है और कोई अगर बोलता है तो वह सुनाई नहीं देता। तो ऐसी स्थिति के लिए काली सल्फ 6X का इस्तेमाल करें। बहुत अच्छी दवा है। लगातार इसे 6 महीने तक, अगर आपको इस तरह की कंडीशन बनी हुई है तो लगातार 6 महीने तक काली सल्फ 6X इस्तेमाल करते रहें। इससे आप देखेंगे कि आपकी इस तरह की समस्या बिल्कुल जड़ से समाप्त हो जाएगी, आप स्वस्थ हो जाएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।